ये देखिए, ये एक ड्रॉप है। इस दवाई का नाम है, देखिए, मंत्रोषधि सुवर्ण प्राशनम, ये नाम है। ठीक है, ये बच्चों की क्या है, इम्यूनिटी के लिए बढ़िया रहती है। आप इस मेडिसिन को मतलब एज के अकॉर्डिंग इसमें लिखा हुआ है किस एज के जो बच्चे हैं उनको कितनी जो है वो ड्रॉप देनी है और इसमें क्या इंग्रेडिएंट्स जो है वो डले हुए हैं। ठीक है, अब ये भी इसमें लिखा हुआ है। उसके बाद इसका जो पैकिंग है उसमें लिखा होता है कि किस उम्र के बच्चों के लिए कितने जो है आपको बूंद जो है वो देनी है इसकी। ठीक है, जैसे यहाँ लिखा हुआ है, ये देखिए बिल्कुल नीचे यहाँ देखिए, यहाँ लिखा हुआ है ये। सबसे नीचे ये देखें, यहाँ हल्का हल्का सा दिख रहा है बहुत ही छोटे अक्षरों में, लेकिन जो इसकी पैकिंग है उसके अंदर जो है वो पूरी जानकारी इसकी लिखी हुई है। तो आप ये बच्चों को रेगुलर दे सकते हैं और जन्म से पहले दिन से आप लगातार 15 साल तक इसका सेवन जो है बच्चों को करवा सकते हैं। और चाइल्ड की मेमोरी और इम्यूनिटी दोनों को ये स्ट्रॉन्ग करती है और इसमें कोई भी केमिकल और प्रिजर्वेटिव्स जो है वो नहीं डले हुए हैं। ठीक है, और ये क्या क्या इसमें डले हुए हैं, आयुर्वेद मेडिसिन है तो क्या क्या चीज़ इसमें डली हुई है, जैसे पीपली है, फिर उसके बाद स्वर्ण भस्म है, ठीक है, भ्रामरी है, ये सब डला हुआ है इसमें। और आप इसका बच्चों को रोज़ सेवन करवा सकते हैं, जिससे बच्चों की क्या है, इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग होती है। अब आप इसको अगर मंगवाना चाहें इस दवाई को तो आप कैसे मंगवा सकते हैं। तो ये जो दवाई है वो बनाते हैं संस्कृति आर्य गुरुकुलम है, एक संस्था है, वो इस दवाई को बनाते हैं। अब आपको क्लियर दिख रहा होगा, बीच में ये दिखने वाली जो है वो प्रॉब्लम आ रही है। तो इसका जो एड्रेस है वो देखिए, ये क्या है, ये एड्रेस है। आप इस एड्रेस पर मैसेज कर सकते हैं, फ़ोन कर सकते हैं। ये जो नंबर दिए हुए हैं इस नंबर पर फ़ोन करके आप ये मेडिसिन जो है वो मतलब मंगवा सकते हैं। यूट्यूब का इनका ये लिंक है, वेबसाइट है और ये ऐप है। ठीक है, और ये गुरुकुल जो है वो उत्पाद मतलब बहुत अलग अलग तरह की जो दवाइयाँ हैं वो बनाते हैं। जैसे इसमें ये इसके साथ ही आया था जब हमने मंगवाई थी, तो इसमें सारा डिस्क्रिप्शंस दिया हुआ है कि कौन कौन से मेडिसिन जो है ये बनाते हैं। जैसे मंत्रोषधि सुवर्ण प्राशनम जो मैंने अभी दिखाई है आपको, बच्चों की इम्यूनिटी को बढ़ाता है ये। ठीक है, तो ये बच्चों के लिए जो है बहुत लाभकारी है। हमने अभी मेरे जो बेटा है उसको अब 2-3 महीने हो गए हैं देते हुए, और इससे क्या है कि इम्यूनिटी बच्चों की स्ट्रांग हो जाती है और जो एलोपैथिक या मेडिसिन देते हैं बच्चों को उसके जो भी दुष्प्रभाव हमें देखने को मिलते हैं वो कम भी हो जाते हैं। ठीक है, तो ये 2 पैकिंग आती है। एक पैकिंग जो छोटे वाली है वो 250 की आती है और जो बड़ी पैकिंग है वो 480 की आती है। ठीक है, और छोटी पैकिंग में 15 ml होता है, बड़ी पैकिंग में 30 ml जो है वो होती है मेडिसिन। ठीक है, उसके बाद मंत्रोषधि अमृत प्राशनम है। ये भी शरीर में भिन्न विषों को, जो विष मतलब जो हम आजकल खाना खा रहे हैं सभी में पेस्टिसाइड्स का यूज़ होता है हर चीज़ को बनाने में, चाहे वो हम कोई भी फ्रूट्स ले लें, चाहे कोई सब्जी ले लें, तो उसके जो दुष्प्रभाव हैं उसको ये ख़त्म करता है। और वैक्सीन के दुष्प्रभाव अगर कोई हैं, और ये सब जो है वो सही रहता है बच्चों के लिए है। अगर तो आपको इसकी पैकिंग पे लिखा होता है कि ये चीज़ जो है मेडिसिन जो है वो बच्चों के लिए या है बड़ों के लिए। जैसे ये गो संस्कृति बाल रक्षा तो दिख रहा है, बात बच्चों के लिए ना, बच्चों की पाचन क्रिया को सुधारता है, ये पेट के अनेक रोगों में उपयोगी है। इस तरह इनका जो प्राइस है आपको इस तरफ दिख रहा होगा प्राइस, और ये जो है क्वांटिटी दिखा रखी है कि कितनी मात्रा इसमें इस दवाई में है, तो जो आपको लेनी है। और लेने का तरीका जो है, इसकी पैकिंग जो होती है उस पर लिखा रहता है कि आप 1 माह के बच्चे को कितना दें, 15 साल के बच्चे को कितना दें। लगभग जो ये दवाइयाँ हैं बच्चों वाली वो 1 माह के बच्चे से लेकर 15 वर्ष के बच्चे तक को आप दे सकते हैं। ठीक है, फिर बाल रक्षा बला अश्वगंधी मालिश तेल है, ये बच्चों के लिए मालिश का तेल है। फिर ये कफलेस सिर्फ है, मतलब बच्चों को अगर खांसी आती है तो उसके लिए ये है। उसके अलावा भी ये कुछ और भी हैं, जैसे गो संस्कृति बाल रक्षा ज्वर हर, जैसे बच्चों को बुखार के लिए है ये, ज्वर मतलब बुखार ना, बाल पंचव्रत सिर्फ है, ये बच्चों के डायरिया खांसी और बुखार में उपयोगी है। इस तरह से ये कृमि हर बूंद, कृमि मतलब बच्चों के पेट में कीड़े हो जाते हैं उसके लिए ये दवाई है। तो आपको अगर मंगवानी हो तो आपको जो भी मैंने फ्रंट में
लिंक जो है वो बताया है और उसमें कॉन्टैक्ट नंबर है। आप वीडियो को पॉज करके जो है ये कॉन्टैक्ट नंबर देख सकते हैं और इसमें से जो भी आपको दवाई जो है वो मंगवानी हो वो आप मंगवा सकते हैं। बच्चों के लिए साबुन भी है, तेल भी है, पाउडर भी है और क्रीम भी है, ठीक है। और जिस तरह से हम बॉर्नवीटा वगैरह बच्चों को देते हैं वैसे ही ये है, स्वास्थ्य ब्रीटा ग्रैनुल्स है, ठीक है, ये भी आप दे सकते हैं, ठीक है। तो आप अगर आपको कुछ और इस मेडिसिन के बारे में जानकारी आपको लेनी है तो आप इसके कमेंट बॉक्स में जो है वीडियो के नीचे इसमें मैसेज कर सकते हैं। धन्यवाद।